हरिओम नमस्ते सभी को। आज हम बात करेंगे कि पतंजलि आयुर्वेदिक दिव्य सौंदर्य गोल्ड कैप्सूल के बारे में, जो कि स्वास्थ्य संबंधित रोग की एक रामबाण औषधि है। सौंदर्य गोल्ड कैप्सूल पतंजलि रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा टेस्टेड और वेरीफाई है, जो कि पूज्य स्वामी रामदेव जी व आचार्य बालकृष्ण जी के मार्गदर्शन से ये फार्मूला तैयार हुआ है। आज हम बताएंगे कि सौंदर्य गोल्ड में कौन कौन से औषधि उसमें प्रयोग हुआ है और सौंदर्य गोल्ड कौन कौन सी बीमारियों में फ़ायदे हैं, किस प्रकार आपको सेवन करनी है, और अंत में बात करेंगे इसकी प्राइस की। क्या आप जानते हैं सामान्य इंसान हर दिन 30,000 तक सांसें लेते हैं, यानी कि आपके फेफड़े जीवन में बिना रुके निरंतर काम करता है। यदि ये रुक जाए या खराब होए तो आप श्वास नहीं ले सकते। लोग आमतौर पर अपने स्वास्थ्य की समस्याओं की तरफ तब तक अनदेखा करते हैं कि वे पुरानी और लाइफलाइन बीमारी नहीं बन जाती। सौंदर्य गोल्ड कैप्सूल स्वास्थ्य संबंधित सभी रोगों में बहुत ही अच्छा कार्य करती है। बात करें कि इसकी इंग्रेडिएंट की, तो इसमें त्रिकटु चूर्ण, स्वासारी रस, सीताफलादि चूर्ण, अभ्रक भस्म, स्वर्ण बसंतमती रस, मोटी पिस्ती, गोदंती भस्म की प्रयोग हुआ है। ये सभी स्वास्थ्य रोगों की औषधियाँ हैं। स्वामी रामदेव जी ने ये सब मिला के सौंदर्य गोल्ड का निर्माण किया है। आज लाखों लोग विभिन्न प्रकार के स्वास्थ्य रोगों से पीड़ित हैं। अब बात करते हैं कि लक्षणों की, तो गले में गड़गड़ाहट, लगातार खांसी रहना, अनुचित श्वास लेने के कारण पैर के उंगलियों में सूजन होना, खांसी के साथ खून निकलना आदि इसके मुख्य लक्षण हैं। और ये कोरोना काल के लिए भी बहुत ही अच्छा काम करता है। और जो अभी निकला है वाइट फंगस, ब्लैक फंगस के लिए भी ये बहुत ही अच्छा है। अब बात करते हैं समाधान की। अगर आप किसी भी प्रकार के स्वास्थ्य समस्याओं से परेशान हैं, जैसे दमा, अस्थमा, साइनस, गले में गड़गड़ाहट, लगातार खांसी रहना, कब्ज का ज़्यादा बहना, फेफड़ों में संक्रमण होना, श्वास का फूलना, बार बार टॉन्सिल होना, श्वासनली में सूजन होना आदि रोगों में सौंदर्य गोल्ड बहुत ही कामयाब साबित हुई है। और अगर आप भी स्वास्थ्य संबंधित किसी समस्याओं से पीड़ित हैं, सभी मेडिसिन प्रयोग करके थक चुके हैं, तो आप दिव्य सौंदर्य गोल्ड का उपयोग कर लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अब बात करें सेवन विधि की, तो आपको 2-2 टैबलेट भोजन के बाद गुनगुना पानी के साथ सेवन करनी है। प्रयोग से पहले अपने चिकित्सक से अवश्य परामर्श करें। अब बात करते हैं इसकी प्राइस की, तो इसकी प्राइस 1200 है और आपको इसमें 60 कैप्सूल यानी कि 60 कैप्सूल मिलती है। एक कैप्सूल की कीमत 20 रुपये है। महंगी है क्योंकि इसमें स्वर्ण भस्म का प्रयोग हुआ है और इसकी फ़ायदे को देखते हुए ये महंगी नहीं है। अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और स्वस्थ रहिए, निरोगी रहिए, जुड़े रहिए। धन्यवाद।